हेलो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं इस वक्त हमारे गांव में कल बारिश हुई थी। तो आप देख रहे हैं कि गाड़ियों की सफाई का काम भी जारी है। और ये कैनाल के साइड में मैं मौजूद हूँ। ये आप देख सकते हैं एक शख्स नहा रहा है। गर्मी भी बहुत तेज़ है। ये आप देख सकते हैं खूबसूरत व्यू। और ये एक अड्डे पे मैं खड़ा हूँ। ये हमारे गाँव से तकरीबन 1-2 किलोमीटर दूर है। तो सोचा कि आप दोस्तों से कुछ शेयर कर लें, बातें कर लें। तो आज गाड़ियों की आमद का सिलसिला इसलिए अड्डे पर जारी है क्योंकि कल बारिश हुई है। तो गाड़ियों की सफाई सुथराई का काम भी जारी है। आप देख रहे हैं, ये कुछ आपको भी खूबसूरत और वीडियोस दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं खूबसूरत मंजर। ये कैनाल पे मैं मौजूद हूँ, एक अड्डे पर, और आपको खूबसूरत ये मंजर दिखा रहा हूँ। ये आप देखें, दरख्त, खूबसूरत दरख्त यहाँ पर मौजूद है। तो फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा गर्मी थी। गर्मी का ज़ोर कुछ टूटा है बारिश की वजह से। अभी भी कुछ मौसम सही नहीं हो रही है। अभी भी कुछ बादल मौजूद हैं। हो सकता है शाम को फिर बारिश हो। लेकिन अभी कल की बारिश होने की वजह से गर्मी का ज़ोर कुछ कम हुआ है। जी हाँ फ्रेंड्स, क्या देख रहे हैं, लोग नहा भी रहे हैं इस तेज़ गर्मी में। गर्मी बहुत तेज़ थी, लेकिन शुक्र है कि बारिश की वजह से बिल्कुल इनकी शिद्दत में कमी आई है। फ्रेंड्स, ये कैनाल तकरीबन दूर दूर तक जाते हैं। ये तो अभी इसकी विज़िट आपको कराऊंगा। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन ये कैनाल 200 से 300 किलोमीटर दूरी से निकलता है। हमारे तकरीबन अर्नोमेल सिटी से तकरीबन 200-300 किलोमीटर दूर से निकलता है। और आगे इसका भी कोई शुमार नहीं है। आगे पता नहीं कहाँ कहाँ जाता है, बहुत दूर दूर तक ये जाता है। बहुत बड़ा कैनाल है ये। तकरीबन है भी पुराना कैनाल, तकरीबन 700-800 साल पुराना कैनाल। ये जो हमने बातें सुनी हैं उस हवाले से आपको बता रहा हूँ। आप देख सकते हैं खूबसूरत व्यू है कैनाल का। फ्रेंड्स, यहाँ तेज़ गर्मी की वजह से बहुत शाम को लोग बहुत ज़्यादा यहाँ इस कैनाल पे आते हैं नहाने के लिए और अपनी गाड़ियों की सफाई के लिए। आप देख सकते हैं खूबसूरत मंजर। ये थी आज की हमारी वीडियो। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियोस में। थैंक यू।